हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कि ट्यूब को काटते कैसे हैं, ट्यूब में वेंड कैसे दिया जाता है और ट्यूब में कनेक्टर क्रिम्प कैसे करते हैं। तो ये वीडियो आप एंड तक देखें सारी चीज़ के लिए, और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले देखते हैं ट्यूब कटर। ये ट्यूब कटर होता है, इसमें ये आप ट्यूब को काटने के काम में आता है। ये 32 mm तक के ट्यूब के लिए काट सकते हैं इससे। इसमें ये यहाँ पर ब्लेड लगा हुआ होता है। अभी इसको मैं काटना दिखाऊंगा, काटते कैसे हैं। पहले ये हम इसको खोल लेते हैं जिसमें हमारी ट्यूब यहाँ पे चली जाए। ये मेरी ट्यूब है, ये मैं ट्यूब यहाँ पे अंदर यहाँ पे रख दिए। अब मैं इसको क्या करूँगा, इसको टाइट करूँगा तो ये ब्लेड मेरा ट्यूब पे आके रेस्ट हो जाएगा। अभी इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, सिर्फ इतना करना है कि हम घुमा सकें। अब ये मैं इसको राउंड लिया, फिर इसको हम थोड़ा सा यहाँ से और टाइट करेंगे, फिर एक राउंड लेंगे, फिर दोबारा से टाइट करा, फिर राउंड लिया, फिर हम ये ऐसे करके टाइट करते जाएंगे और घुमाते जाएंगे। ये मेरी ट्यूब कट गई, इस तरह से ये कट गई है मेरी ट्यूब। अब इसमें ये एक ब्लेड भी लगा हुआ होता है। ये इसलिए होता है कि यहाँ पे अगर कोई बर वगैरह है तो उसको ऐसे करके साफ कर दीजिए। तो ये मेरी ट्यूब कट गई है, तो इससे ये काम होता है। ये हो गया ट्यूब कटर का काम। अब हम इसका देखेंगे क्रिम्प कैसे करते हैं। ये मेरी यूनियन है, यूनियन को पहले आप इसमें अंदर ऐसे डाल दीजिए। अब इसका ये कनेक्टर खोल के देखिए कि ये सीक्वेंस में सही में लगे हुए हैं फेरूल या नहीं। तो ये मेरा नट है, ये बैक फेरूल, ये फ्रंट फेरूल, तो ये इसी सीक्वेंस में लगना चाहिए। ये हमने लगा दिया। अब इसको हम टाइट करेंगे। अब आप फिक्स स्पैनर भी ले सकते हैं और स्लाइडेंस भी ले सकते हैं। ये मैंने जैसे स्लाइडेंस ली है, ये इसको दबा के रखेंगे और ये मैंने टाइट कर रहा हूँ। इसमें घुमाना हमें नीचे वाला नट ही है, ऊपर इसको फिक्स रखना है। ये हो गया। अब इसको हम खोलेंगे। तो मैंने खोला, अब देखना है कि ये क्रिम्प हो गया नहीं हो गया। तो इसको देखिए, ये हिल तो नहीं रहा है और ये फिक्स है, तो ये हमारा क्रिम्प हो चुका है। तो ये इस तरह से हमें कोई भी फेरूल को क्रिम्प करना है। ये तो हो गया हमारा ट्यूब को क्रिम्प कैसे करते हैं। अब वेंडर की बात करते हैं। तो ये वेंडर पे हमें एंगल दिया हुआ होता है, जितने एंगल पे आपको वेंड करना है। जैसे ये 0 है, ये 45 है, ये 90 है, ये 180 है। तो ये हमें वेंड एंगल दिए हुए हैं जिस पे हमें वेंड करना है। ये जैसे 6 mm मूडी का वेंडर है। कहीं मैं ये ट्यूब आपको वेंड करके दिखाता हूँ। ये ऐसे लेंगे, ये मैंने लगा दी ट्यूब, और इसको अगर मान लीजिए मुझे 90 करना है, तो अभी ये देखिए ये 0 0 पे है। इसको अब मैं वेंड दूंगा, और जब तक ये 0 90 तक नहीं आ जाएगा तब तक मुझे वेंड देना है। ये आ गया, अब ये वेंड हो गया है। निकाल के देखेंगे, ये 90 का वेंड हो गया है। तो इस तरह से आपको ट्यूब वेंड करनी है। तो ये सारी चीज़ हो गई। और आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल।